फ्रेंड्स आज आया था अपने पास ये वाला साउंड, और ये यहीं मेरे लोकल से आया है, यूट्यूब से संपर्क करके, और उनको पता चला कि हम इनका रिपेयरिंग कर रहे हैं। तो ये हमारे पास लोकली से आया है, तो इसने कंप्लीट हमें ये सेट पहुंचाया है रिपेयर करने के लिए। तो आप देखिए, इसका प्रॉब्लम जो था, इसमें क्रैकलिंग साउंड का प्रॉब्लम था, तो उसको हमने ठीक कर लिया है। अभी आप देखिए, इसको हम सप्लाई दिए हैं और ये प्रॉपर वर्किंग में है, ये प्रॉपर वर्किंग में है, इसको हमने ठीक कर लिया है। और इसके अलावा भी हमारे पास ये जैसे कोरियर आए हुए हैं जो हम दिखाना चाहेंगे। ये एक कोरियर आया है अपने पास अविरल श्रीवास्तव, जो कि गुरुग्राम हरियाणा से है। और ये एक दूसरा कोरियर हमारे पास आया है जो कि तेलंगाना से है। और ये एक आया है हमारे पास जो कि झारखंड से है। इसमें ये बोट वाला आया है। और एक ये इसको भी हमने रिपेयर कर लिया है। और ये वाला कोरियर भी हमारे पास जो आया है फ्रॉम लेह लद्दाख से, ये कोरियर हमारे पास आया है, इसको भी हमने ठीक कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके भी साउंड में 3 लाइट्स, 2 लाइट्स, क्रैकलिंग साउंड, डेड, जिस भी कंडीशन में आपका है, आप हमारे पास भिजवाइए, हम आपका रिपेयर करेंगे। और आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और इस वीडियो से आप हमारा एड्रेस और मोबाइल नंबर तो मिल ही जाएगा शायद, और बाकी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, हम आपका साउंड सिस्टम रिपेयर करके देंगे। और वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स। धन्यवाद।